स्वागत है आप सभी का नई वीडियो में। मेरा नाम लक्ष्मी है। पिताजी की मौत के बाद मैं माँ के साथ सोने लगी, मगर जैसे ही रात के 2 बजते माँ मुझे जूस लेने के लिए बाहर भेज देती और जब मैं जूस लेकर वापस आती तो माँ का कमरा बंद होता। मैं बाहर आंगन में ही सो जाती। एक रात नाटक करके मैं पहले से ही माँ के कमरे में छुप गई। माँ ने चुपके से अलमारी का दरवाज़ा खोला, मगर उस वक्त मेरी जान निकल गई जब वहाँ पर मैंने देखा कि आज भी मैं अपनी क्लास में सोती ही रही थी। बहुत दिनों से मेरे साथ यही हो रहा था। जैसे ही मेरी टीचर क्लास में आकर कुछ पढ़ाने लगती तो मुझे एकदम नींद के झटके लगने शुरू हो जाते थे। मैं बहुत कोशिश करती कि मैं ना सोऊं, मगर मैं सो जाती थी। अब मेरी टीचर ने भी ये बात नोट करनी शुरू कर दी थी कि जो लड़की क्लास में हमेशा फर्स्ट आती रही है, अब उसका ध्यान पढ़ाई की तरफ नहीं है। मेरी टीचर ने मुझसे पूछ ही लिया, तुम्हें क्या परेशानी है? अब तुम पढ़ाई पर ध्यान क्यों नहीं देती? टीचर के सवाल पर मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैं बोली, टीचर, मुझे तो खुद नहीं मालूम कि मैं क्लास में क्यों सो जाती हूँ। मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि मुझे क्लास में नींद नहीं आए, लेकिन पता नहीं कैसे अचानक मेरी आंख लग जाती है। टीचर ने कहा कि तुम्हारे घर में कोई परेशानी तो नहीं है? मैंने नहीं में सिर हिला दिया और बोली, मेरे पिता का देहांत हो चुका है, मगर मेरी माँ ने घर का सारा इंतजाम खुद संभाल लिया है। मुझे किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है। हमारे घर में किसी चीज़ की, किसी बात की कोई टेंशन नहीं है। टीचर ने अपना सिर हिलाया और कहा, ठीक है, तुम जाकर बैठ जाओ, लेकिन आगे से तुम ध्यान रखना कि क्लास में सोना नहीं है। मैंने भी टीचर से वादा कर लिया, मगर फिर मैं अपने वादे पर पूरी नहीं उतर पाई। अगले दिन फिर मैं सो गई। अब तो मजबूर होकर मेरी टीचर ने मुझे सजा भी दी, मगर मैं क्या करती? नींद पर किसी का कोई जोर नहीं होता। कहते हैं कि नींद तो सूली पर भी आ जाती है। मेरा भी इस समय यही हाल था। आज मैं फिर से क्लास में सो गई तो मेरी टीचर ने कहा कि कल तुम अपनी माँ को स्कूल लेकर आना। यह बात सुनकर मैं घबरा गई थी कि माँ ना जाने मेरे साथ क्या बर्ताव करेंगी, लेकिन अपनी टीचर का मैसेज भी माँ को देना जरूरी था। मैंने माँ से कहा कि आपको मेरी टीचर ने स्कूल बुलाया है। मेरी बात सुनते ही माँ के माथे पर शिकन पड़ गई थी। वह कहने लगी, क्या हुआ लक्ष्मी, तुमने स्कूल में कोई शैतानी तो नहीं की है ना? मैं अपना सिर हिला दिया। माँ अभी भी मुझे शक की नज़रों से देख रही थी। वो कहने लगी कि तुमने ऐसा क्या किया है कि मुझे स्कूल में बुलाने की नौबत आ गई? कुछ तो जरूर किया होगा। मैं माँ से कहने लगी कि माँ, मैं कुछ नहीं जानती। टीचर ने आपको क्यों बुलाया है? हालांकि मुझे सब कुछ मालूम था कि टीचर ने माँ को इसलिए बुलाया है ताकि वह उन्हें बता सके कि मैं स्कूल में सोती रहती हूँ, लेकिन उस समय मैं अपनी माँ के सामने अनजान बन गई थी। माँ कहने लगी, लक्ष्मी, तुम तो जानती हो ना कि मैं लोगों के घरों में काम करती हूँ, तभी तो मैं तुम्हें एक अच्छे स्कूल में पढ़ा रही हूँ, तुम्हारी हर ज़रूरत पूरी कर रही हूँ। अब अगर मैं अपना काम छोड़कर तुम्हारे स्कूलों के चक्कर लगाने लग जाऊं तो फिर हम कहाँ से खाएंगे? तुम अपनी टीचर से कहना कि मेरी माँ बीमार है, वह स्कूल नहीं आ सकती। आपने जो कुछ भी कहना है वह मुझे ही बता दें। मैं घर जाकर अपनी माँ को सारी बात बता दूंगी और फिर तुम कल आना और मुझे सब कुछ बता देना। मैंने सर हिला दिया था। मुझे खुशी हुई थी कि माँ स्कूल नहीं जा रही है। अगले दिन जब टीचर ने मुझसे पूछा कि तुम्हारी माँ स्कूल क्यों नहीं आई, तो मैंने टीचर से कह दिया कि मेरी माँ बीमार है। टीचर ने कहा कि जैसे भी हो तुम अपनी माँ को कल जरूर स्कूल लेकर आना। उन्हें कहना कि वह एक बार आकर मुझसे जरूर मिल ले, मुझे उनसे कुछ जरूरी बात करनी है। आज फिर मैंने घर जाकर माँ को टीचर का मैसेज दे दिया था, मगर मेरी माँ ने फिर से कोई बहाना बना दिया। ये बात होते होते प्रिंसिपल तक पहुँच गई थी। उन्होंने मुझे अपने ऑफिस में बुलाया और कहने लगी, लक्ष्मी, तुम एक बहुत ही ब्राइट स्टूडेंट हो, तुम्हारी तरफ से हमें कोई शिकायत नहीं मिली। तो अब तुम मुझे बताओ कि तुम 8वीं क्लास में आ गई हो और अच्छी खासी समझदार हो गई हो, तो फिर क्यों तुम्हारी तरफ से शिकायत आने लगी है? जब तुमसे कहा जाता है कि अपनी माँ को स्कूल लेकर आओ तो वह भी तुम नहीं लेकर आती। मुझे बताओ तुम्हें क्या परेशानी है? मैडम, मेरे पिता का देहांत हो चुका है और मेरी माँ लोगों के घरों में जाकर काम करती है ताकि मुझे अच्छे स्कूल में पढ़ा सके और मेरी सारी ज़रूरतें पूरी कर सके।
इसलिए वह स्कूल नहीं आ सकती, क्योंकि उन्हें काम से छुट्टी नहीं मिलती है। अगर वह ऐसी ही मालकिन की इजाज़त के बगैर छुट्टी कर लेगी तो वह उन्हें काम से निकाल देगी। मैडम कहने लगी, अच्छा चलो ठीक है, तुम्हारी माँ नहीं आ पाती तो समझो कि मैं ही तुम्हारी माँ हूँ। मुझे बताओ कि क्या तुम्हें कोई परेशानी है? क्या कोई बात है जिसकी वजह से तुम ठीक से नहीं सो पाती? पूरी क्लास में तुम्हारा ध्यान कहाँ पर होता है? मैं बोली, मैडम पता नहीं क्या बात है, मुझे आजकल नींद बहुत आती है, जबकि मैं खुद पूरी कोशिश करती हूँ कि मैं जागती रहूँ। मैडम ने सिर हिला दिया और फिर कहने लगी, अच्छा मुझे यह बताओ तुम घर जाकर क्या क्या करती हो? मैं बोली कि मैं घर जाकर 2 घंटे आराम करती हूँ। उसके बाद मेरी माँ घरों के काम करके वापस आ जाती हैं और वह मुझे नींद से जगाकर ट्यूशन पढ़ने के लिए भेज देती हैं। उसके बाद मैं घर आकर टीवी वगैरह देखती रहती हूँ और फिर 9 बजे ही सो जाती हूँ। मैडम ने सिर हिला दिया, फिर कहने लगी, अच्छा रात में कितनी बार उठती हो? तब मेरे दिमाग में एकदम से एक बात आई और मैं बोली, मैडम मेरी माँ मुझे रात में उठाकर जूस लाने को कहती हैं। मैडम ने हैरत से मेरी तरफ देखा। मैं भी बहुत ज़्यादा परेशान हो गई थी। मैडम ने कहा कि आपकी माँ को इस टाइम जूस की क्या जरूरत पड़ जाती है? मेरा तो दिमाग बिल्कुल खाली हो गया था, क्योंकि मुझे इस बारे में कुछ भी नहीं पता था। रात के इस पहर में मैं बहुत ज़्यादा गहरी नींद में सोई हुई होती थी। जब माँ मुझे उठा देती थी, मैं नींद की हालत में जूस लेकर आती तो माँ का कमरा बंद मिलता था। रात बहुत ज़्यादा होती थी और मुझ पर भी नींद सवार होती थी, इसलिए मैंने कभी इन चीज़ों के बारे में सोचने की कोशिश नहीं की और ना ही कभी इस बारे में अपनी माँ से सवाल किया। मैंने जल्दी से मैडम से कहा, असल में मैडम मेरी माँ की तबीयत खराब रहती है तो उन्हें अचानक ही भूख लग जाती है, इसलिए मैं उनके लिए जूस ले जाती हूँ। मैडम ने कहा कि इन चीज़ों का कोई मतलब तो होगा, अपनी माँ से कहना कि बिस्किट वगैरह खा लिया करो। मैंने जल्दी से कहा कि मैडम मैं इस बात का हल जरूर निकालूंगी, आप बेफिक्र रहें। मैंने मैडम से वादा किया और अपनी क्लास में आ गई थी। अब मेरी नींद पूरी तरीके से उठ चुकी थी। मेरा दिमाग माँ की तरफ लग चुका था कि वह मुझसे रात में जूस क्यों मांगती है। ये सवाल मुझे परेशान कर रहा था। जब मैं घर गई तो माँ अपनी ही सोच में गुम बैठी थी। उन्होंने मुझसे यह भी नहीं पूछा कि आज मैं स्कूल नहीं आई तो तुम्हारी टीचर ने तुमसे कुछ कहा तो नहीं। मैं खुद ही माँ के पास जाकर बैठ गई और बोली, माँ आज भी मेरी टीचर मुझसे पूछ रही थी, तुम हर रोज क्लास में क्यों सो जाती हो? क्या रात में तुम्हारी नींद पूरी नहीं होती? माँ ने मेरी तरफ सवालिया नज़रों से देखा। तब मैं बोली, मैंने टीचर से कहा कि नहीं, मेरी नींद पूरी नहीं होती। माँ ने मुझे खा जाने वाली नज़रों से देखा, जैसे मैंने कोई अजीब सी बात कर दी हो। माँ कहने लगी, क्यों, तुम्हारी नींद पूरी क्यों नहीं होती? मैं बोली, माँ आप हर रात मुझे जूस लेने भेज देती हो तो मैं जाग जाती हूँ, इस वजह से मेरी नींद खराब हो जाती है। ये बात सुनकर माँ मुझे घूरने लगी थी। कहने लगी, अगर इतना सा काम तुम्हें बोझ लगता है तो मत किया करो। एक गिलास जूस फ्रिज से निकाल कर तुम्हें लाना होता है, इसका तुमने इतना बड़ा बहाना तलाश कर लिया। मैं परेशान हो गई थी, माँ की तरफ देखती रही। माँ कहने लगी कि तुम फिक्र मत करो, मैं तुम्हें इस स्कूल से निकाल कर दूसरे स्कूल में एडमिशन करवा दूंगी। मैंने तो ये भी सोच लिया है कि मैं ये मोहल्ला ही छोड़ दूंगी, नए मोहल्ले में घर लूंगी, तुम्हें इससे भी अच्छे स्कूल में पढ़ाऊंगी। तब मैंने हैरत से माँ की तरफ देखा और उनसे कहने लगी कि माँ हमारा तो खर्चा ही मुश्किल से पूरा होता है, इन हालात में आप नया घर कहाँ से लेंगी? माँ कहने लगी, यह तुम्हारा सिरदर्द नहीं है, मुझे मालूम है मुझे क्या करना है और कैसे करना है। इतना कहकर माँ उठकर किचन में चली गई और मेरे दिमाग में ख्याल आया कि जब मेरे पिता जिंदा थे तब भी माँ पिताजी से अक्सर यही जिद करती थी कि मैं इस मोहल्ले में नहीं रहना चाहती, तुम मुझे किसी दूसरे मोहल्ले में लेकर चलो। मगर पिताजी हमेशा यही कहते थे कि मेरी तनख्वाह इतनी नहीं है कि मैं तुम्हारे लिए नया घर ले सकूं। मेरे पिता एक बैंक में जॉब किया करते थे, अच्छा खासा पैसा कमाते थे, उसके बाद भी वह एक नया घर अफोर्ड नहीं कर सकते थे। मेरी माँ तो लोगों के घरों में काम करती थी, फिर वह कैसे एक नया घर लेने की बात कर रही थी? यह बातें मेरे लिए बहुत अजीब सी थी। मेरा दिमाग बहुत तेज काम करने लगा था, जैसे मैं एक ही पल में बड़ी सी हो गई थी। अब मैं हर चीज़ को बहुत गौर से देखने लगी थी, हर बात को समझने की कोशिश करने लगी थी।
आज रात भी माँ ने मुझे नींद से उठा दिया। मैंने पूरी कोशिश की थी कि मैं आज जल्दी से जल्दी जूस लेकर वापस कमरे में जाऊं ताकि मुझे बाहर ना सोना पड़े, मगर मेरी किस्मत ही खराब थी। जब मैं वापस लौटी तो माँ कमरे के अंदर से कुंडी लगा चुकी थी। जब सुबह हुई तो मैंने माँ से कहा कि माँ, आपने मुझसे जो रात में जूस मंगवाया था वह आपने कब पिया? माँ मुझे गुस्से वाली नज़रों से देखकर बोली, तुम आजकल बहुत सवाल जवाब करने लगी हो। मैं बोली, नहीं माँ, मैं तो ऐसे ही पूछ रही थी, क्योंकि जब मैं जूस लेकर आई तो आपने कमरे को अंदर से कुंडी लगाई हुई थी और मैं इंतजार करते करते बाहर दरवाजे पर ही सो गई। कहीं आपका जूस बिल्ली तो नहीं पी गई ना, इसलिए पूछ रही हूँ। माँ हंसने लगी और कहने लगी, अरे पागल, मैंने वह कुंडी इसलिए लगाई थी कि मैं अपने कपड़े बदल रही थी। तुम आकर एकदम दरवाज़ा ना खोलो। मुझे बहुत गर्मी लग रही थी तो मैंने कपड़े बदल लिए। कपड़े बदलकर जब मैंने दरवाज़ा खोला तो तुम दरवाजे पर ही सोई हुई थी। मैंने तुम्हें उठाकर बेड पर रात लिटा दिया और खुद जूस पी लिया। तुम्हें पता है ना, रात में मेरी तबीयत खराब हो जाती है तो मुझे जूस पीने की ज़रूरत पड़ती है और गर्मी भी लगने लगती है। हमारे पास अभी एसी नहीं है, इसलिए तुम फिक्र मत करो, मैं बहुत जल्दी एसी लगवा लूँगी। अचानक से मेरी माँ बहुत बड़ी बड़ी बातें करने लगी थी। उनकी बातें सुनकर मैं चुप हो जाती। हालांकि हमारे पास इतने पैसे नहीं थे, फिर भी मेरी माँ ना जाने क्यों ऐसी बातें करती थी कि मुझे एसी लेना है, नया घर लेना है, मुझे यह चीज़ लेनी है, मुझे वह चीज़ लेनी है। अगले दिन जब मैं स्कूल से घर वापस आई तो माँ मुझे परेशान देखकर पूछने लगी, क्या हुआ, आखिर तुम क्यों परेशान हो? मैं कहने लगी, माँ, मेरी क्लास के काम के लिए लैपटॉप की ज़रूरत है। मेरी क्लास की सभी लड़कियों के पास लैपटॉप हैं, मगर मैं लैपटॉप अफोर्ड नहीं कर सकती। आपने मुझे इतने बड़े स्कूल में क्यों डाला है? आपको चाहिए था कि आप मुझे एक सरकारी स्कूल में डाल देती जहाँ इस तरह की चीज़ों की ज़रूरत ना होती। माँ कहने लगी, तुम भी किन बातों को दिल पर लेकर बैठ जाती हो? जल्दी से खाना खाकर तुम आराम कर लो। मैंने खाना खाया और सोने के लिए चली गई। माँ घर से बाहर चली गई। शाम को जब मेरी माँ ने मुझे आकर उठाया तो कहने लगी, तुम्हारे लिए मेरे पास एक सरप्राइज है। मैं बहुत हैरान हुई और सोचने लगी कि आखिर माँ के पास मेरे लिए कौन सा सरप्राइज होगा। मैं आंखें मलती हुई बाहर निकल आई थी। सामने ही टेबल पर एक बिल्कुल नए डिब्बे में बंद लैपटॉप रखा हुआ था। ये लैपटॉप देखकर ही मेरी नींद उड़ गई थी। मैं इस लैपटॉप को देखकर दंग रह गई। मैंने माँ से पूछा कि आपके पास इतने पैसे कहाँ से आए? माँ कहने लगी, तुम आम खाओ, पेड़ मत गिनो। मैं जो कुछ भी कर रही हूँ वह तुम्हारे लिए ही कर रही हूँ। तुम्हें किसी बात की फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं है। मैं लैपटॉप देखकर इतनी खुश हो गई थी कि बाकी हर चीज़ भूल गई। मैं बोली, माँ, आप यहीं रहो, मैं अपने दोस्त से लैपटॉप चलाना सीख कर आती हूँ। हमारे पड़ोस में ही मेरी एक दोस्त रहती थी। वह मेरी क्लासमेट थी। उसके पास पहले से ही लैपटॉप था, इसलिए उसे लैपटॉप चलाना आता था, जबकि मेरे पास आज ही आया था और मुझे चलाना भी नहीं आता था। इसलिए मैंने सोचा कि मैं उससे मदद मांग लेती हूँ। मैं जब अपनी दोस्त के घर गई तो वह मेरा लैपटॉप देखकर दंग रह गई। कहने लगी, माँ, ये देखो, यही वह लैपटॉप है जिसका मैं कह रही थी कि आप मुझे दिलवा दो। लेकिन बाबा तो मेरे लिए गंदा सा लैपटॉप उठाकर लेकर आए हैं। मुझे तो इस कंपनी का ही लैपटॉप चाहिए था। पड़ोस वाली आंटी यानी मेरी दोस्त की माँ पास आकर मेरा लैपटॉप देखने लगी। कहने लगी, सच में यह लैपटॉप तो बहुत अच्छा है। वह मुझसे पूछने लगी कि ये तुम कहाँ से उठाकर लाई हो, किसका है? मैं बोली, मेरा है और किसका होगा, मेरे लिए आज ही माँ लेकर आई। आंटी ने मेरी तरफ बहुत हैरत से देखा और कहने लगी, तुम्हारी माँ के पास इतना पैसा कहाँ से आ गया कि वह भी लैपटॉप खरीदती फिर रही है? मैं कहने लगी, आंटी, आप तो जानती हैं मेरी माँ घर घर जाकर काम करती हैं। हो सकता है उन्होंने अपनी मालकिन से पैसे ले लिए हों। वह हंसने लगी और कहने लगी, अच्छा, मेरा पति तो अच्छा भला कमाता है, तुम्हें तो मालूम ही है वह एक ऑफिस में अच्छी पोस्ट पर काम करता है, मगर फिर भी हमारे पास इतने पैसे नहीं हैं कि हम अपनी बेटी को तुम्हारे जैसा महंगा वाला लैपटॉप दिला सकें। और फिर तुम मुझे एक बात बताओ, जब तुम्हारी माँ सारा दिन घर से ही नहीं निकलती है तो फिर वह कौन सा काम करती है? क्या घर में ही उसने कोई सेंटर खोल रखा है? मैं आंटी की बातें सुनकर बोली, नहीं नहीं आंटी,
माँ काम करती है, वह बड़ी बड़ी हवेलियों में काम करने जाती है, दिन भर वहीं रहती है। वह कहने लगी, ये झूठ तुम कहीं और जाकर बोलना। हम मोहल्ले वाले सुबह से तुम्हारी माँ को देखते हैं, वह अपने घर में ही रहती है और फिर रात को एक बड़ी सी काली गाड़ी आकर तुम्हारे घर के पास रुक जाती है। मोहल्ले वाले भी इस चीज़ से बहुत ज़्यादा नाराज हैं। मैंने तो यहाँ तक सुना है कि इन लोगों ने ठान ली है ये तुम्हें और तुम्हारी माँ को इस मोहल्ले से निकाल कर ही रहेंगे, क्योंकि यह एक शरीफों का मोहल्ला है। यहाँ पर तुम लोगों की ऐसी हरकत नहीं होने देंगे। और बेटी, तुम भी हमारे घर मत आया करो, ये ना हो कि मोहल्ले वाले हमारा भी जीना हराम कर दें। मेरी आंखों में आंसू आ गए थे। आंटी, यह कैसी बातें कर रही हो? मैं बोली, आंटी आप ये सब क्या कह रही हैं? आंटी कहने लगी, अब तुम इतनी छोटी बच्ची भी नहीं हो, 8वीं क्लास में पढ़ती हो। 8वीं क्लास की लड़कियां तो शादी करके अपने ससुराल चली जाती हैं। मुझे पता है कि तुम भी अपनी माँ के साथ पूरी मिली हुई हो, इसलिए ये इतना महंगा लैपटॉप उठाकर हमारे घर आ गई। अगर तुम शरीफ होती तो तुम इस लैपटॉप को देखकर अपनी माँ से सवाल जवाब करती कि आखिर उनके पास इतने पैसे कहाँ से आए हैं, मगर तुमने कुछ नहीं कहा। इसका यही मतलब है कि तुम भी अपनी माँ के धंधे में बराबर की हिस्सेदार हो। मैं आंखों में आंसू लिए अपना लैपटॉप उठाकर अपने घर वापस आ गई थी। आंटी ने जो बातें की थी वह बहुत बुरी थी। उन्होंने मेरे और मेरी माँ के चरित्र पर उंगली उठाई थी और हमारे लिए धंधे शब्द का इस्तेमाल किया था, जो कि मैं किसी भी हाल में बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। माँ ने जब मेरा रोता हुआ चेहरा देखा तो मुझसे पूछने लगी कि क्या हुआ है, तुम इतनी उदास क्यों हो? तो मैं बोली, माँ, पड़ोस वाली आंटी मुझसे पूछ रही थी कि तुम्हारी माँ के पास इतने पैसे कहाँ से आए कि उन्होंने इतना महंगा लैपटॉप खरीद लिया। माँ कहने लगी, तुम इन लोगों की बातों को दिल पर मत लो। असल में मिर्ची तो इन्हें तब लगेगी जब मैं नई गाड़ी ले लूँगी, फिर देखना इन लोगों के कैसे चेहरे उतरते हैं। ये बात सुनकर तो मैं और ज़्यादा परेशान हो गई थी कि आखिर माँ के पास इतने पैसे कहाँ से आ रहे हैं। अब आंटी की बातें मेरे दिमाग में घूम रही थी। मेरा दिल बैठा जा रहा था, कहीं वह जो कह रही थी वह सच तो नहीं था। लेकिन मैं यह बात किसी भी हाल में मानने को तैयार नहीं थी कि मेरी माँ के चरित्र में कोई खराबी है। खैर, मैंने भी सोच लिया था कि अब मैं दूध का दूध और पानी का पानी करके ही रहूंगी। मैं सारी सच्चाई जानकर ही रहूंगी। रात को फिर से माँ ने मुझे नींद से उठाकर जूस मांगा था। मैं जूस लाई, मगर फिर से मेरी आंख लग गई थी। आज जो राज मैं मालूम करना चाहती थी वह मैं पता नहीं कर सकी, लेकिन मैं हर हाल में सच जानना चाहती थी। इसलिए मैंने बहाना बनाया कि माँ, आज मेरी तबीयत खराब है, मैं स्कूल नहीं जाना चाहती। मैंने यह बहाना इसलिए बनाया था क्योंकि मैं देखना चाहती थी कि मेरी माँ हवेलियों में काम करने जाती भी है या नहीं। माँ ने जब मेरी बात सुनी तो घबरा गई और कहने लगी, तुम दवाई खा लो और स्कूल चली जाओ, तुम्हारी पढ़ाई का नुकसान नहीं होना चाहिए। मैं बोली, माँ, आज मुझ में बिल्कुल भी हिम्मत नहीं है, इसलिए मैं नहीं जाऊंगी। माँ कहने लगी कि ठीक है, अगर आज तुम्हारी तबीयत खराब है तो आज मैं भी काम से छुट्टी कर लेती हूँ। अब मैं बीमार बेटी को छोड़कर अपने काम पर तो नहीं जा सकती। पर मैंने माँ से कहा कि माँ, आप मेरी फिक्र ना करें, आप आराम से काम पर जाएं, मैं अपना ख्याल खुद रख सकती हूँ, अब मैं बड़ी हो चुकी हूँ। माँ कहने लगी, नहीं नहीं, ऐसा तो नामुमकिन है, तुम बीमार हो और मैं काम करती फिरूं, तुम्हें इस हालत में छोड़कर जाऊंगी तो मुझे एक पल के लिए भी सुकून नहीं आएगा। तुम तो जानती हो कि तुम्हारे पिता के जाने के बाद तुम ही मेरा सहारा हो। जो कुछ भी हो, मेरे लिए सिर्फ और सिर्फ तुम ही हो। मैं तुम्हारे लिए ही तो काम करती हूँ और पैसे जमा कर रही हूँ। मैंने सर हिला दिया, मेरी दाल नहीं गली थी। माँ ने मुझे उनका राज मालूम होने नहीं दिया था। आज वो सारा दिन घर पर ही रही और मेरा ख्याल रखती रही। वो मुझसे कहती रही कि चलो डॉक्टर के पास चलते हैं, तुम्हारी दवाई लेकर आते हैं। लेकिन मैंने जाने से मना कर दिया और मैं बोली, मैं ऐसे ही ठीक हो जाऊंगी। अब बस मुझे रात का बेसब्री से इंतजार था, क्योंकि रात को जिस समय माँ मुझे जूस लेने भेजती तभी मैं सारा राज मालूम कर सकती थी। रात को मैं गहरी नींद में सोई हुई थी जब माँ ने मुझे उठाया और कहने लगी, मेरे लिए फ्रिज से जूस लेकर आ जाओ। मैं बोली, ठीक है माँ, मैं लेकर आती हूँ। मैं इतना कहकर कमरे के दरवाजे से निकल गई थी। उसी समय माँ बाथरूम में चली गई थी और मैं जल्दी से दोबारा से कमरे में जाकर छुपकर बैठ गई। माँ को नहीं पता था
कि मैं उन्हें चकमा देकर वापस कमरे में आ गई हूँ। माँ जब बाथरूम से बाहर निकली तो जल्दी से कमरे के दरवाजे को कुंडी लगा दी थी और फिर उन्होंने जो किया उसे देखकर मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई थी। माँ ने कमरे की खिड़की को खोल दिया था और किसी को इशारा करके कमरे में बुलाने लगी थी। यह बात मेरी बर्दाश्त से बाहर थी। इससे पहले कि मैं उनसे कुछ कहती तभी कमरे में एक आदमी आ गया। उसने खुद को सर से पैर तक काली चादर में छुपाया हुआ था। वो उसको देखकर कहने लगी, अच्छा हुआ तुम आ गए, मैं बड़ी देर से तुम्हारे आने का इंतजार कर रही थी। मैंने लक्ष्मी को भी कमरे से बाहर भेज दिया है। अब तुम्हारे जाने के बाद ही उसे कमरे में उठाकर लाऊंगी। मुझे कुछ पैसों की जरूरत है तो मुझे पैसे दे दो। मैं अपनी बेटी लक्ष्मी के लिए नए कपड़े खरीदना चाहती हूँ। उसने बहुत दिन गरीबी में गुजारे हैं। अब मैं उसे हर तरह की खुशियाँ देना चाहती हूँ। अभी तक उस आदमी ने अपने सर से चादर नहीं उतारी थी। मैं एकदम से खड़ी हो गई और बोली, माँ आप ये सब क्या कर रही हैं? आप मेरे बाप के साथ धोखेबाजी कर रही हैं। माँ मैं भूखी मर जाती तो आपसे कभी शिकायत नहीं करती। मुझे नए कपड़ों, जूतों और पैसों की जरूरत नहीं है। मुझे आपकी जरूरत है। मुझे उम्मीद नहीं थी कि आप ये सब करेंगी। आपने ये सब कुछ क्यों किया? आपने एक गैर मर्द को हमारे घर में बुला लिया। इसका मतलब जो लोग मोहल्ले में बातें कर रहे थे, क्या वो सब कुछ ठीक थी? कल भी मुझे आंटी ने कहा था कि रात के समय तुम्हारे घर के पास एक काली गाड़ी आकर रुकती है और उसमें से कोई आदमी निकलकर तुम लोगों के घर जाता है। मोहल्ले के सभी लोग हमारे खिलाफ हो गए हैं। वो हमें इस मोहल्ले से निकाल देना चाहते हैं। आपने यह सब कुछ क्यों किया? मैं तो किसी से नजरें मिलाने के भी काबिल नहीं रही। अब हमें इस मोहल्ले से निकाल दिया जाएगा। क्या आपके पास कोई दूसरा ठिकाना है? बताइए मुझे, हम कहाँ जाएंगे? उसी समय उस आदमी ने अपने सर से चादर हटा दी थी। इस आदमी को देखकर तो मेरी आंखें फटी की फटी रह गई थी। वह कोई और नहीं बल्कि मेरा सगा बाप था, जिसका देहांत हो चुका था, जिसकी अर्थी मैंने खुद देखी थी। मैं बोली, पिताजी आप यहाँ कैसे? पिताजी कहने लगे, बेटी तुम्हारा बाप अभी मरा नहीं है, मैं जिंदा हूँ। लेकिन तुम यही समझो कि मैं जिंदा होकर भी मुर्दा हूँ। मैं अपनी मर्जी से कहीं आ जा नहीं सकता। मैंने खुद को एक घर में बंद कर रखा है। मैं रात के समय इसलिए निकलता हूँ कि कोई मुझे देख ना ले। आखिर मैंने तुमसे भी अपने जिंदा होने की खबर इसलिए छुपाए रखी है। तुम अभी ना समझ नादान हो। कहीं तुम ये बात किसी और को ना बता दो। अगर तुम ये बात किसी और को बता देती कि तुम्हारा पिता जिंदा है तो हम तीनों जेल की सलाखों के पीछे होते। बस इसी वजह से मैं तुम्हें लाख चाहने के बाद भी नहीं मिल सका। मेरी आंखों से आंसू आने लगे थे। मुझे अपने पिता से नफरत सी होने लगी थी। मैं बोली, पिताजी आपको शर्म आनी चाहिए। एक बेटी के सर पर उसके पिता का साया कितना जरूरी होता है। क्या आप भूल गए हैं? मैं हर समय आपके लिए रोती रहती थी और आपको याद करती थी। मैं तो आपको भुला ही नहीं पा रही थी और आपने अपने आप को मुझसे ही छुपाए रखा। आपके ऐसा करने के पीछे क्या वजह है? आप मुझे सारी बात बताएं। पिताजी की भी आंखों में आंसू आ गए थे। वह कहने लगे, मेरी और तुम्हारी माँ की शुरू से ही यही तमन्ना थी कि हम अपनी संतान को पढ़ते देखें, उसकी हर जरूरत को पूरी करते, बल्कि उसके कदमों में फूलों के ढेर लगा देते। मैं एक बैंक में जॉब करता था। मेरी आमदनी इतनी नहीं थी कि मैं तुम लोगों के लिए एक बड़ा घर अफोर्ड कर सकता, गाड़ी ले सकता या तुम्हें महंगे स्कूल में पढ़ा सकता। फिर मेरी ये तमन्ना थी कि मैं तुम्हें डॉक्टर बनाता। डॉक्टर बनाने के लिए भी मेरे पास पैसे नहीं थे और मुझे उम्मीद थी कि मैं आगे भी इतने पैसे इकट्ठे नहीं कर पाऊंगा। उन्हीं दिनों में मेरे बैंक में एक नया रूल आया था। पति पत्नी की इंश्योरेंस करवाई जाती थी और पति पत्नी में से जिसका भी इंश्योरेंस की पूरी किस्तें जमा कराने से पहले देहांत हो जाता तो उसके दूसरे पार्टनर को इंश्योरेंस के पूरे पैसे मिल जाते। मैंने सबसे बड़ी इंश्योरेंस करवाई थी जो 1 करोड़ की थी। मैंने 4 किस्तें भी जमा करवा दी थी। फिर मैंने और तुम्हारी माँ ने आपस के मशवरे से अपनी झूठी मौत का नाटक रचाया था। मैं जानता हूँ कि ये गलत है। मैंने जो कुछ किया वह भी ठीक नहीं था, मगर क्या करता, हालात ही इस तरह के थे कि हमारा गुजारा कम पैसों में नहीं हो रहा था और ज़्यादा मैं कमा नहीं सकता था। धोखाधड़ी के अलावा मुझे और कोई रास्ता नहीं दिखा। मैंने खुफिया कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया था जो हर तरह के फ्रॉड में मशहूर थी। मैंने उनसे कहा
कि मैं अपनी मौत का झूठा नाटक करना चाहता हूँ, तो उन्होंने यह काम करने में मेरा पूरा पूरा साथ दिया था। उन्होंने ही मेरी मौत का सारा सीन सेट किया और फिर सबसे छुपाकर मेरी अर्थी को बदल दिया था। मैंने इन लोगों को इस काम के लिए पैसे भी दिए थे। उसके बाद मेरी मौत की वजह से ही तुम्हारी माँ को हम दोनों के इंश्योरेंस के 1 करोड़ मिल चुके हैं और वह पैसे मेरे पास रखे हुए हैं। उन्हीं पैसों से हम दोनों तुम्हारी जरूरत पूरी कर रहे हैं। मैंने अपने पिता से कहा कि पिताजी, यह सब बहुत गलत किया, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था। मेरे पिता की आंखों में आंसू थे। वह कहने लगे, लक्ष्मी, ये सब करके मैं कौन सा स्कूल में हूँ? मैंने तो बस तुम्हारे लिए ही किया है जो भी किया है। मुझे इस समय अपनी माँ और पिता के चेहरे पर बहुत बेबसी नजर आ रही थी। मेरी आंखों से भी आंसू बहने लगे। मैंने अपने पिता का हाथ चूम लिया और बोली, आप बेशक कानून की नज़रों में गलत हैं, लेकिन मेरे लिए आप मेरे हीरो हैं। आपने जो कुछ भी किया मेरा भला सोचकर ही किया है। मैं कभी आपको इसके लिए इल्ज़ाम नहीं दूंगी। पिताजी खुश हो गए थे। इस मोहल्ले में मेरी और माँ की ज़िंदगी अब तंग हो गई थी, इसलिए हम इस घर से दूसरे घर में शिफ्ट हो गए जहाँ मेरे पिता पहले से ही रह रहे थे। मुझे शहर के बड़े स्कूलों में से एक स्कूल में एडमिशन मिल गया था। मैं फिर से दिल लगाकर पढ़ाई कर रही हूँ। मैं अपने माता पिता का डॉक्टर बनने का सपना हर हाल में पूरा करना चाहती हूँ। मैं और मेरी माँ तो एक नॉर्मल जिंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन इन सब के लिए मेरे पिता ने बहुत बड़ी कुर्बानी दी है। वह हर समय अपने आप को छुपा कर रखते हैं। वह कहीं भी नहीं आ जा सकते। उनके पकड़े जाने का बहुत खतरा है। मैंने बहुत कोशिश की थी कि मैं अपने पिता का वीज़ा लगवाकर हम पूरी फैमिली विदेश में शिफ्ट हो जाएं, मगर ऐसा भी मुमकिन नहीं था क्योंकि उसके लिए भी बहुत सारे पेपर्स की जरूरत पड़ती है। मुझे पता है कि मेरे पिता ने जो कुछ भी किया वह गलत किया है। मेरे पिता कानून की नज़रों से तो बच गए हैं, मगर वह घर में कैदी बनकर रह गए हैं, यानी वह अपने किए की सज़ा काट रहे हैं। इसलिए मेरा आप सब लोगों से यही मशवरा है कि कभी भी इस तरह का कोई काम ना करें, क्योंकि फिर ज़िंदगी मौत से भी बदतर होकर रह जाती है। तो इस कहानी के बारे में आपकी क्या राय है? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी, आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। यदि आपके पास भी ऐसी कोई प्यारी सी कहानी है या फिर ऐसी कोई कहानी जिससे कुछ शिक्षा मिले, तो आप हमारे साथ उसको ज़रूर शेयर करें। दोस्तों, यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और ऐसी ही दिल को छू लेने वाली प्रेरणादायक कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। यदि आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं ऐसी ही ज़बरदस्त कहानी या टिप्स के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। आप सभी अपना ख्याल रखना। आपका दिन